दोस्तों, घोड़ा प्यासा होता है। वह पानी पीने के लिए एक कुएं के पास जाता है, लेकिन देखता है कि कुएं में आग लगी हुई है। यह देखकर घोड़ा डर जाता है और कुएं में गिर जाता है। दूर खड़ी एक बिल्ली यह सब देख रही होती है। बिल्ली तुरंत फायर ब्रिगेड वालों को कॉल करती है। फायर ब्रिगेड वाले हेलीकॉप्टर लेकर आते हैं, घोड़े को कुएं से बाहर निकालते हैं और घोड़े पर पानी डालकर आग बुझा देते हैं। दोस्तों, इन फायर ब्रिगेड वालों के लिए एक लाइक तो बनता है।